आज मैंने गुड़ लिया, उसमें पानी डाला और इसे उबाल दिया। उसके बाद इसमें ये मसाले डाले। ये है जीरा, अजवाइन, सौंफ और सौंठ यानी कि ड्राई जिंजर। ये सारे मसालों से आज बनाएंगे। आज है कुछ अलग रेसिपी जिसे आप ज़रूर देखें। सबसे पहले एक पैन लेंगे, उसमें डालेंगे गुड़। गुड़ को आपको तोड़ने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही डाल दीजिए। उसके बाद इसमें पानी डालेंगे। उसके बाद गैस चलाएंगे और इसे धीमी गैस पर पकाएंगे 5 मिनट के लिए, जब तक ये गुड़ पिघल ना जाए। 5-10 मिनट बाद ये देखिए पिघल गया अच्छी तरह से। उसके बाद गैस को बंद कर देंगे। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसे गैस पर रखेंगे और गैस को चलाएंगे। उसमें डालेंगे 1 चमचा देसी घी का। घी को डालकर इसे गर्म करेंगे। गैस को धीमी ही रखेंगे। उसके बाद बादाम, काजू, पिस्ता जो मैंने पहले ही काट कर रखा था वो इसमें डालेंगे और इसे चलाएंगे धीरे धीरे से। उसके बाद इसमें डालेंगे खरबूजे के बीज, सूरजमुखी के बीज और काले तिल, सफ़ेद तिल डालकर इसे भूनेंगे। जब ये ब्राउन हो जाएगा तो थोड़ा सा ड्राई फ्रूट निकाल कर प्लेट में रख देंगे। आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। पहले ही कर दें, नहीं तो बाद में आप भूल जाएंगे। जो जीरा, अजवाइन और सौंफ रखी थी वो भी इसमें डाल देंगे और डालकर भुनेंगे। धीमी गैस ही रखें, अगर गैस को तेज रखेंगे तो ये जल जाएंगे। उसके बाद जो गुड़ पिघलाया था वो भी इसमें डाल देंगे। गुड़ को छान कर ही डालें, अगर इसमें कुछ कचरा वगैरह होगा वो निकल जाएगा। उसके बाद जो सौंठ थी वो इसमें डालेंगे और मिक्स करेंगे। अब गैस को तेज कर सकते हैं और तेज गैस पर इसे पकाएंगे। ये देखिए कितनी मज़ेदार रेसिपी बन रही है। आप सोच रहे होंगे क्या बना रही हैं, ये मैं आपको आगे बताऊंगी। ये देखिए उबल रहा है और कितना सुंदर लग रहा है, तो बनकर कितना टेस्टी बनेगा। इसे सिर्फ 5 मिनट ही पकाने की ज़रूरत पड़ेगी, ज़्यादा नहीं पकाने की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद इसमें हरी इलायची पीसी हुई डालेंगे और इसे पकाएंगे। इसे जैसे ही तेज गैस पर पकाएंगे ये धीरे धीरे गाढ़ा होता जाएगा। ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। ये देखिए ये गाढ़ा हो गया है। एक ट्रे लेकर उसमें बटर पेपर लगा कर रख देंगे और ये जब गाढ़ा हो जाएगा, ये देखिए हो गया गाढ़ा अच्छी तरह से। अब गैस को बंद कर देंगे और इसे ट्रे में डाल देंगे। ये आपको अभी भी पतला लग रहा होगा, जब ये ठंडा होगा तो गाढ़ा हो जाएगा और इसे ठंडा कर लेंगे इसे डालकर। चलो मैं बताती हूँ मैं ये क्या बना रही हूँ। ये है गुड़ की बर्फ़ी, जो सिर्फ गुड़ से ही बनती है और ड्राई फ्रूट से बनती है और ये बहुत टेस्टी बनती है। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जो ड्राई फ्रूट काटा था वो इसके ऊपर डाल देंगे। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही है तो लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। जो गुड़ होता है वो जल्दी ही जम जाता है, फिर भी आप इसे 2-3 घंटे के लिए रख देंगे। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा ना, तो ये अभी पतला है तो इसे सबको साइड में कर लेंगे इस तरह से, जिससे बर्फ़ी जो है वो मोटी बनेगी। उसके बाद इसके कट कर देंगे जब ये ठंडी हो जाएगी। अब इसके कट कर लेंगे, आप कोई भी शेप दे सकते हैं।
ये गुड़ की बर्फ़ी बहुत ही सॉफ्ट बनती है और मुंह में घुल जाती है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। जीरे का टेस्ट, अजवाइन का टेस्ट और ड्राई अदरक का, जो बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसे ज़रूर बनाएं और आपको ये टेस्टी ज़रूर लगेगी। ये देखिए सारे ड्राई फ्रूट ऊपर नज़र आ रहे हैं और आपको पता लग रहा होगा कितनी सॉफ्ट बनी है। तो आप इसे ज़रूर बनाएं। अगर बनाकर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो फिर लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें।